वाकई में क्या बारिश है। ये बारिश में देखो क्या बंदे हैं और ये देखो चगला किधर बंदे है। ये हमारा मिस्त्री है और ये देखो काफी पानी हुआ है आज, पूरा रोड भर गया बहुत सारा। ये क्या हो रहा है? पूरा रोड भर गया, पूरा रोड। ये रोड भरने के बाद दुनिया भर जाती है मेरी जान। यहाँ पर कुछ नहीं होता लेकिन कुछ काम के मैं काम करने आया भीड़ मांग के, वो भी करने के लिए बहुत टाइम लग गया मेरी जान। यहाँ पर देखो लोग कैसे जा रहे हैं पानी में डूब डूब के। हाँ गाड़ी का आधा टायर डूब जाता है। आहा ओहो ओहो, ये क्या छाता लेके घुस रहा था।